20 साल फंसा 9 to 5 के जेल में। चक्की पीसी ये समझे बच्चों का खेल है। एमिंग हाई और ऊपर मेरे गोल्स भी। संगत करी कम लेकिन कम मेरे दोस्त नहीं। परेशान सबके सोचे जाता मैं किधर। सुबह 8 जाता रात 12 तक है। रिश्तों की डोर मैंने काटे सारे धागे। दगा जो करते मैंने तोड़े उनसे नाते। ये दास्तान मेरी बार में तो कोई आस नहीं। साथ बेटे मेरे तरीका ही मैंने आसी ना टैंक टॉप ना खड़ा जैसे वाई बीडर। जो ही बैड एस में फका माइक ईटर। असल में फजल बसड़ ये देख के नजर ये लोगों की कसर नहीं तोड़ी थी फसल थोड़ी दी असल दरअसल बोले ये निकल से शाइन मेरा जैसे फैजल खाओ ये गजल सनसनी जय लफ्ज बारूद ये लोगों की लूट काले कर दो। सीढ़ी नहीं कामयाबी के पहाड़ चढ़ने बसता है पीछे और मुखलस मेरे 4 जने। हैंडीकैप्ड हालात दे केप्ट मी फार अवे। खोज खुशी जारों में तो और नाकाम पड़े। मंजिल साफ लेकिन रास्ता कैसा धुआं। आंखें नम आंसुओं से भरा कुआं हुआ। अफसुर्दगी खोया होश तो आँखा से। अब बंद कलम बंद आके खिड़की से यूं माजी जाके। दिल में खौफे खुदा और हौसले बुलंद। I'm focused on my aim, मेरा बस एक ही अज़म। दुनिया एक फितूर मिलते रहते बस जख्म। कामयाबी सोच के बढ़ाता रहे कदम। कोई किसी का ना यहाँ कठिन रास्ता जरा। बस मेरे साथ है रब मेरा बुझे ना जलती है शमा। कलाकार बदजात नहीं होता कला की कोई जात नहीं। दिन माँ के बड़े हुए मेरे यार तो फिर कैसे आएगी याद नहीं। काम बोले बात नहीं वो मत ही क्या जो शाट नहीं। जो बातें मैं लिखता हूँ अपने एक वर्ष में तुझ जैसे लिख सकते 8 नहीं। दफनाऊं इन सारों को और करूं इनकी कब्रों पे गार्ड नहीं। वक्त ने किया है लंडे को सख्त तो आएंगे कैसे ये हार्ड नहीं। मेरे वरियां बीमार आती सोई नहीं। नींद गोलियों का असर उसे होए नहीं। लगते जिगर की फिक्र में वो रोएगी। लगते जिगर की कब्र पे मैं खड़ा हद्दे नजर तक दिखे सिर्फ मुर्दे। ऐसा लगे जैसे सिर्फ मैं ही नहीं मरा। ऐसा लगे जैसे कि मैं भुट्टो ब्रो। सही समझे हाँ मैं भुट्टू ब्रो। मरना है सबने भुट्टू ब्रो। गुड बुक्स में न रखूं किसी चुत्तू को। सुध बुक को घटाऊंगा खुद को ब्रो। उर्दू रैप ना गो हैंड इन हैंड। उर्दू रैप बॉल तो मैं फुट हूँ। उर्दू रैप निबर तो मैं हुड दूं। मेरा वू टैंक फ्लो बेटा 2 times लो। तेरी चूंच है बहुत नहीं 2 बैंड स्लो। एक तरफ तुम एक तरफ वाइस। अब पब्लिक तो होगी ना बाइस। और इसी बाइस तेरी छोड़ दी फक से जब हिट किया 22। Many judge but I walk in and I make all rise. Alright I'm be down I'm be loud I'm be noise I'm be loud. Alright I'm running the game and you're running your mouth. Alright दिल में खौफे खुदा और हौसले बुलंद। I'm focused on my aim, मेरा बस एक ही अज़म। दुनिया एक फितूर मिलते रहते बस जख्म। कामयाबी सोच के बढ़ाता रहे कदम। कोई किसी का ना यहाँ कठिन रास्ता जरा। बस मेरे साथ है रब मेरा बुझे ना जलती है शमा। मेरा एग्जाम था तो मैं कलम नहीं चल रहा दिमाग ये। जो खबर मिली मुझे बेखबर सारे फिर भी नहीं रुका था हाथ ये। पहुंचे आंसू मैंने अपने बाप के लिए कोई किताब नहीं फिर भी जवाब दे। हाजिर जवाब में दर्द इस आवाज में लिख रहे हाथ से पैरों में कांच थे। कट छोड़ करेगा थे मेरे बोल भाई मेरे आगे बोल नहीं। उर्दू रैप पे होल्ड जानी घुमा मैं लाहौर भी मेरे जैसे और नहीं। लोग करे कॉल मुझे अलग मेरी डोर भाई डिले करूँ लोग का गाड़ी का कोई जोड़ नहीं। सर पे जिम्मेदारी आज भी किसी वर्ष में झोल नहीं। लाखों जाने वाले मेरे बेची मैंने सोल नहीं। मुंह बोली कीमतें देंगे हम लोन नहीं होता कॉपी ये 100 की मोनोपोली। बंदा मैं 100% असली समाजी नहीं। पहनी न्यू जर्सी पर मैं तो कदाफी नहीं। बीट पे बर्बादी है बहुत चुका आदि मैं नहीं रुकने वाला बचपन से ही बागी में लड़के कराची के हर वक्त बाती हम पापी पुराने तू गोली मार छाती पे पीछे भगवत लौटे तकाशी से।